अस्सलाम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे गाइस कि हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल का कैमरा जो है वो अपने पीसी स्टूडियो या लैपटॉप के साथ हम कैसे अटैच करेंगे, कैसे कनेक्ट करेंगे विदाउट किसी केबल से, विदाउट किसी यूएसबी से, विदाउट किसी यानी विदाउट किसी चीज़ के जो है ना, बस थ्रू वाईफाई थ्रू बारकोड के जरिए हम उसको कैसे जो है वो कनेक्ट करेंगे। ठीक है गाइस, तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे फर्स्ट। तो यहाँ पे हमने प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन किया तो यहाँ पे हमने लिखना है IP वेबकैम। ठीक है, IP वेबकैम। तो गाइस ये है हमारी एप्लीकेशन, इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। ये हमारे पास इंस्टॉल हो रही है और ये हमारे पास इंस्टॉल हो गई है। तो गाइस यहाँ से हम इसको ओपन करेंगे। इसको ओपन किया तो हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा गाइस। ये सारी इसकी जो है ना वो सेटिंग है, तो अगर आपको चाहिए तो आप इसकी सेटिंग करें, वरना इसकी सेटिंग जो है वो बिल्कुल इसकी ठीक है। वीडियो परफॉर्मेंस बता रहा है, ये इफेक्ट्स वगैरह बता रहा है, पावर मैनेजमेंट बता रहा है, डब्ल्यू वगैरह सब कुछ ही बता रहा है। लेकिन हमें सब कुछ इसका बेसिकली नॉर्मल या डिफ़ॉल्ट पोजीशन है ये, तो हम इसको लास्ट में ये देखेंगे गाइस, बिल्कुल लास्ट में देखेंगे यहाँ पे स्टार्स। तो गाइस हमने इसको जो है वो क्लिक करना है। इसको क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, अलाउ IP वेबकैम। ये अभी परमिशन मांग रहा है हमसे, हमने इसको अलाउ कर लेना है। अलाउ करने के बाद फिर दूसरी परमिशन मांग रहा है कि आपने मीडिया और ये फाइल वगैरह जो भी आपकी दिखानी है तो वो भी आप इसमें शो करवा सकते हैं। तो ये फिर भी हम इसको अलाउ करेंगे। और ये कह रहा है कि रिकॉर्ड ऑडियो भी अगर आपने करनी है तो फिर भी हम इसको अलाउ करेंगे। अलाउ करने के बाद गाइस हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ गया, आप देख सकते हैं इसको। मेरे पास ये ऐसा कुछ इंटरफेस आ गया। अब देखिए गाइस हमारा कैमरा जो है वो आ रहा है, इसमें कनेक्ट हो गया है गाइस। ये आप देख सकते हैं हमारा कैमरा इसको कर रहा है। ठीक है गाइस, तो ये गाइस देखिए अभी गाइस देखें इसमें अभी ये नीचे जो इसका कोड दिया गया 192.168.0.102.8080। ठीक है गाइस, ये कोड आपने अपने पास लिख लेना है या अपने पास आपने सेव कर लेना है। तो गाइस मैंने इसको अपने पास लिख लेना है अभी कि इसका कोड क्या है, तो हम इसको कैसे यूज़ करेंगे। ठीक है, इसका फीचर भी है हमारे पास, यहाँ पे हम इसको कैसे यूज़ करेंगे। ठीक है गाइस, मैंने ये लिख लिया। तो अभी हम चलते हैं गूगल प्ले और सॉरी गूगल क्रोम में जाते हैं, उस पर क्लिक किया। गूगल क्रोम पर क्लिक करने के बाद गाइस हमारे पास यहाँ पे एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी, इसका नाम है DV47। ये हमारी एप्लीकेशन है गाइस, इसको हम अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में सेव कर रहे हैं। ठीक है गाइस, हमने इसको यहाँ पे देख लें, फॉर विंडो लिनक्स। ठीक है गाइस, हमारे पास विंडो है तो हमने इसको विंडो में ही डाउनलोड करना है। ठीक है गाइस, तो मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोड है तो मुझे डाउनलोड नहीं करनी है, इसको यूज़ नहीं किया। यहाँ पे मेरी वो एप्लीकेशन है वो ये वाली है। ठीक है गाइस, हमने गूगल प्ले ओपन करना है। गूगल प्ले ओपन करने के बाद यहाँ पे वो कोड जो हमने सेव किया गया था वो हमने वहाँ पे ये कोड जो है वो करना है 192. ठीक है गाइस, 168.168.0.102 column dot 8080। गाइस हमने ये किया तो हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। ऐसा इंटरफेस आ गया तो यहाँ पे नो वीडियो फ्लैश ब्राउज जावा जावास्क्रिप्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे ब्राउज को कनेक्ट करना है, ब्राउज को कनेक्ट किया तो गाइस देखिए हमारे पास ये कैमरा जो है वो काम करेगा। ठीक है गाइस, बस ये कैमरा हमारे पास काम कर रहा है। ठीक है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो है यहाँ पे वीडियो भी देखिए, यहाँ पे देखिए इसका रिकॉर्ड कंट्रोल भी दिया गया है। यहाँ पे आप इसको रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ठीक है, रिकॉर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं,
और मैनुअली कर सकते हैं इसको। यहाँ पे इसको आप फ्रंट कैमरा है तो आप फ्रंट कैमरा कर सकते हैं, बैक कैमरा लगाना चाहते हैं तो बैक कैमरा लगा सकते हैं। जो भी कैमरा आपको पसंद है, जो भी आपकी चॉइस है वो आप इसको कर सकते हैं गाइस। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए अब मैंने इसको फॉरवर्ड कैमरा किया तो ये फॉरवर्ड कैमरा आ गया। ठीक है गाइस, अगर इसको बैक कैमरा करना है तो इसको मैंने बैक कैमरा कर लिया, ये आप देख सकते हैं गाइस। तो गाइस ये थी हमारी वीडियो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।